तुम लोग को पता है पैसा कैसे बोलता है? हमको तो नहीं पता पैसा कैसे बोलता है, तुम ही बताओ। अबे ये साइलेंसर का आवाज है, मेरा पैसा तो कुछ बोल ही नहीं रहा है भाई। कैसे तेरा बोल नहीं रहा है? ये तो गजब बात हो गया रे। कुत्ता बोले कि आदमी जैसा चलने लगा तो फिर तो ये हो गया खेती। उसका पूंछी कभी सीधा नहीं हो सकता, उसका तुम भी सुधार नहीं सकते रे लुच्चा।